हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे एचयू साउंड के बारे में। मतलब कि एचयू का जो मोटर और ब्लोअर है उसके रनिंग होने से उसमें साउंड आ रहा है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, ये इसका साउंड मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। ये मोटर है, इसका मोटर और ये इसका ब्लोअर है, दोनों रनिंग हो रहा है। इसमें वी वेल्ड्स है, दोनों कनेक्टेड है और ये दोनों रनिंग हो रहा है मोटर के थ्रू। ब्लोअर रनिंग हो रहा है और ये एयर सप्लाई। तो अभी आपने ये सुना साउंड। अभी साउंड को मिनिमाइज करने के लिए हम इसके बेल्ट को लूज़ करके ट्राई करते हैं। अगर लूज़ करने से ये साउंड ख़त्म हो गया तो सही है। तो इस तरह से अगर मोटर या ब्लोअर के रनिंग से साउंड आता है तो ये एक रीज़न हो सकता है। तो उसके बेल्ट को लूज़ करके इसके साउंड को मिनिमाइज कर सकते हैं। बाद में हमने देखा तो इसका बेल्ट भी डैमेज था। इसका बेल्ट हमने निकाला, A64 का इसका बेल्ट लग रहा है। इसको बेल्ट को रिप्लेस किया। अभी एक बेल्ट डैमेज है तो हमें दोनों चेंज करना पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे ये दिखा रहा है ये डैमेज है। एक बेल्ट डैमेज है तो दोनों इसलिए चेंज करना पड़ेगा कि एक बेल्ट पुराना है और एक नया लगाएंगे तो दोनों का लेंथ जो है थोड़ा डिफरेंस आ जाएगा, क्योंकि वो चलते चलते उसकी लंबाई बढ़ जाती है। तो इसलिए एक बेल्ट भी अगर डैमेज है तो हम दोनों बेल्ट इसका लगाएंगे और बेल्ट को रिप्लेस करें वेरी केयरफुली इसको सेफ्टी के साथ रिप्लेस करें। नहीं तो ये भी बेल्ट है, क्या इसमें हाथ दबने का डर है। इसमें फिंगर दबेंगी तो फिर ये फ्रैक्चर भी हो सकता है। तो इस तरह से इसका हमने ये बेल्ट रिप्लेस कर दिया है। ये 64 आप देख रहे हैं, दोनों बेल्ट हमने रिप्लेस किया। एक डैमेज था लेकिन फिर भी दोनों रिप्लेस किया। अगर एक करते तो क्या होता कि इसके लेंथ में डिफरेंस आ जाता। अभी दोनों रिप्लेस कर दिया है। अब इसको रनिंग में किया, अभी कोई साउंड नहीं है। अभी ये एचयू प्रॉपर काम कर रहा है एकदम परफेक्टली। तो इस तरह से इसके साउंड को हम हटा सकते हैं।